शर्मा जी के किचन में आपका स्वागतम है। और आज हम काढ़ा बना रहे हैं। जो अभी सब कोई बीमार है या सर्दी जुकाम है, इम्यूनिटी कम है, उसके लिए ये काढ़ा है। अगर किसी को थोड़ा सा बुखार है या सर्दी जुकाम हो, कुछ भी हो, आप ये काढ़ा ले सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा सौंठ, थोड़ी सी दालचीनी, 2 इलायची, 4 सफेद गोल मिर्च, 4 काली मिर्च, 2 लौंग, ये है, और थोड़ी सी अदरक। ठीक है। उसके बाद 2 गिलोय के पत्ते, ये गिलोय के पत्ते हैं। आपको अगर नहीं मिलते हैं तो वो कोई बात नहीं है, अगर मिले तो आप डाल सकते हो। ये है मीठा नीम, जिसको कड़ी पत्ता बोलते हैं। ठीक है। और ये है तुलसी के पत्ते, ये है तुलसा, और ये है सौंठ। ठीक है। और ये है ऐसे, आप देख सकते हो, लौंग, ये सफेद काली मिर्च, ये इलायची, ये काली मिर्च, ये दालचीनी। अब इसको हम काढ़ा बना रहे हैं। ठीक है। इम्यूनिटी के लिए बहुत ताकतवर है। आइए अब हम लोग किचन की तरफ चलते हैं। ये 2 गिलास पानी हमने लिया है, 2 गिलास भर के। उसको हमने टोपिये में गर्म करने रखा है। ये 2 गिलास है। 2 गिलास से आप 3 आदमी जरूर काढ़ा पी सकते हैं। थोड़ा लेंगे तो 4 भी पी सकते हैं। इसको 1 गिलास उकलने के बाद 1 गिलास बचाने का है। 2 गिलास को 1 गिलास। उसके बाद में चलिए हम लोग मसाले की तरफ चलते हैं। ये 2 इलायची, ये 2 लौंग, इसका फूल यहाँ से तोड़ देना है। ठीक है। और ये 4 काली मिर्च है, ये 4 सफेद गोल मिर्च है, और ये अदरक है, ये दालचीनी है। ठीक है। अब हम इसे अच्छे से कूट लेते हैं। अब ये हमारा मसाला तैयार हो गया। देखिए, इसमें हमने जो कूटा था मामजस्ते में, वो हम इसमें डाल देते हैं। ठीक है। अब ये सारा मसाला डाल दिया। अब इसके बाद हम इसमें ये नीम के पत्ते जो हैं, उसको ऐसे तोड़ के डाल देते हैं। ठीक है। इसके बाद ये जो गिलोय के पत्ते हैं, हमने गिलोय के पत्ते अभी गाछ से तोड़े थे, वो हम इसमें डाल देते हैं। ये 4-5 तुलसी के पत्ते हैं, ये हम इसमें डाल देते हैं। ठीक है। अब इसके बाद में ये चुटकी भर सौंठ है, क्योंकि हमने अदरक भी डाली है। अदरक और सौंठ ज्यादा डालने से तीता लगेगा, इसलिए थोड़ी अदरक और चुटकी भर सौंठ हम इसमें डाल देते हैं। अब ये काढ़ा बन रहा है अच्छे से। जब ये आधा रह जाएगा तब हम इसे नीचे उतारेंगे। फिर अच्छे से पकाएंगे जब तक 1 गिलास रह जाएगा। इसको 1 गिलास तक हम लोग कम कर लेंगे। ठीक है। आइए, अब हमारा काढ़ा अच्छे से बन गया है। देखिए, एकदम इसमें कलर आ गया, फूल एकदम सब चीज, जितनी चीज डाले थे उसका सब का फ्लेवर इसके अंदर आ गया है। ठीक है। अब हम इसे सर्व करने के लिए चलते हैं। ठीक है। अब लोग छान लेते हैं इसमें। ठीक है। पहले अब हमने छान के गिलास में डाला। अब इसमें चुटकी भर काला नमक हम लोग डाल देंगे। ठीक है। और उसके बाद हल्का सा सादा नमक डालेंगे, इससे दोनों नमक का टेस्ट आएगा। और बड़े लोग अगर पी सकते हैं तो ऐसे पी ले, थोड़ा नींबू का रस डाल के। और नहीं पी सके कि भाई उनको थोड़ा तीता लग रहा है, तो आप शहद इसमें डाल के पी सकते हैं। और उसके बाद में बच्चे लोग को आप 4-5 छोटा चम्मच दे सकते हैं। जिससे क्या है, अब हमने दोनों नमक डाल दिए हैं। अब ये है नींबू का रस। ठीक है। अब ये नींबू का रस आप 1 छोटा चम्मच एक डाल के उसको अच्छे से हिला लीजिए।
जाने के बाद ये हम लोग का काढ़ा तैयार है। इसमें बहुत इम्यूनिटी है और आप इसको पिएंगे, पी के देखिए कैसा टेस्ट होता है, बहुत अच्छा बना है। उसके बाद आप एक बार पी के देखिए और बनाइए जरूर।